हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। इस वीडियो में बात करने वाले हैं बच्चों को डकार दिलाने के बारे में। तो किस एज तक बच्चों को डकार दिलाना चाहिए और उनको कैसे दिलवाएं और उसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं। एंड इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपने अगर सारी टेक्निक्स आजमाई हैं फिर भी आपके बच्चे ने डकार नहीं ली है या फिर वो सो गया है तो आपको क्या करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अपनी पेरेंटिंग लाइफ इजी बनाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन दबा के मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाइए। सबसे पहले बात करते हैं डकार दिलाना क्यों ज़रूरी होता है। आप सब जानते हैं छोटे बच्चे होते हैं, बच्चों को फीड करवाया और नीचे लेटा देते हैं। वो हमारी तरफ वॉक नहीं करते, ना बैठते, ना खड़े होते, ना कोई एक्सरसाइज करते, ना उनको कोई फिजिकल एक्सरसाइज होती है। तो ऐसे में जब वो फीड करते हैं उनके मुंह में थोड़ी सी भी एयर अगर चली जाती है तो उनका पेट तो होता है बिल्कुल छोटा सा, इतना सा। तो जरा सी भी एयर उसके अंदर जाएगी तो वो उसके अंदर उनके पेट के अंदर गैस बना सकती है, जो उनके लिए बहुत ज़्यादा तकलीफदायक होता है। उनको पेट में दर्द होता है, गैस बनती है, बहुत चिड़चिड़ाते हैं, बहुत रोते हैं और कभी कभी वो जो दूध पिया होता है वो भी मुंह से बाहर निकाल देते हैं, वॉमिट कर देते हैं। तो इन सब प्रॉब्लम से बचने के लिए हमें बच्चों को डकार दिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है। तो अब मैं आपको बताती हूँ डकार बच्चों को कितनी बार दिलवानी है। नॉर्मली अगर आप ब्रेस्ट फीड करवा रहे हैं तो आपको बच्चे को 2 बार डकार दिलानी है। फीड के बीच में एक बार डकार दिलाइए अब उसको, फिर फीड पूरी लेने के बाद एक बार दिलवाइए। अगर बच्चा बॉटल फीड करता है आप उसको 3 से 4 बार डकार दिलवाइए। थोड़ा बहुत अगर इतना पोर्शन है, अगर इसमें इतना पिया तो फिर डकार दिलवाइए, फिर इतना पिया फिर डकार दिलवाइए। ऐसे करते करते 3 बार तो आप मिनिमम उसको बॉटल फीड में डकार दिलवाइए। क्योंकि जो बच्चे ब्रेस्ट फीड करते हैं उनको कॉलिक होने की, उनको गैस बनने की, उनके अंदर एयर जाने की प्रोबेबिलिटी कम रहती है इन कंपैरिजन टू बॉटल फीड जो बच्चे करते हैं। तो क्योंकि जब बॉटल फीड करते हैं तो जो बॉटल हिलती डुलती रहती है थोड़ा बहुत और उसमें बबल्स बन जाते हैं बॉटल के अंदर भी। तो जब वो बच्चा उस बबल्स को पी लेता है तो उसके अंदर एयर ज़्यादा चली जाती है, इसलिए बॉटल फीड में चांसेस ज़्यादा रहते हैं गैस बनने की और एयर अंदर जाने की। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि टेक्निक्स क्या क्या होती हैं डकार दिलाने की। तो सबसे फर्स्ट नंबर की टेक्निक है जो बहुत ही कॉमन है। तो उसको स्टार्ट करने से पहले आपको एक बर्पिंग क्लॉथ लेनी है। बर्पिंग क्लॉथ ऐसा कुछ क्लॉथ ले लीजिए या फिर आप नॉर्मल टॉवल, हैंड टॉवल ले सकते हैं। उसको लेकर आपको यहाँ कंधे पे रखना है अपने, ताकि अगर बच्चा स्पिट अप कर दे, दूध निकाल दे तो आपके कपड़े गंदे ना हो। तो टेक्निक समझाने के लिए आज मेरे साथ वॉलेंटियर के तौर पर छोटी सी बेबी है, तो इसके थ्रू मैं आपको समझाऊंगी कि आपको अपने बेबी को डकार कैसे दिलवानी है। तो आपने बर्पिंग क्लॉथ यहाँ पे रखा, देन उसके बाद आपको बच्चे को ऐसे लेटाना है, ठीक है, और अपना हैंड ऐसे रखना है उसके बम के इधर। देन उसके बाद आप उसका मुंह देख लीजिए, आपको मुंह उसका बाहर निकाल रखा होना चाहिए एंड उसकी नाक आपको बंद नहीं करनी अपने कंधे के थ्रू। इस तरह से उसका फेस होना चाहिए और चिन आपके शोल्डर से टक होनी चाहिए। फिर ऐसे बिठाने के बाद आपको उसकी पीठ पे धीरे से डैब डैब करना है। 4 से 5 टाइम बच्चों को डैब डैब करना है। 1 2 3 4 5। उसके बाद फिर ऐसे सर्कुलर मोशन में उनको उनकी पीठ को रब करना है। देन अगेन डैब डैब, फिर अगेन रब रब सर्कुलर मोशन में, देन अगेन डैब डैब। ऐसा प्रोसेस आपको करते रहना है जब तक बच्चे को डकार ना आ जाए। यूजुअली बच्चा 10 मिनट्स के अंदर डकार ले लेता है, तो आप 10 मिनट्स तक ये प्रोसेस करते जाइए। क्योंकि बच्चा जल्दी भी ले लेता है, लेकिन मैक्सिमम टाइम बच्चे को 10 मिनट्स का लगता है। अगर इससे बच्चा डकार ना ले रहा है तो एक और टेक्निक है, आपको बच्चे को गोदी में बिठाना है ऐसे करके। आपको अपने बच्चे को लैप पे बिठाना है। देन उसके बाद उसका फेस ऐसे पकड़ना है, फेस उसका चिन ऐसे पकड़नी है आपको, ऐसे करके। याद रखिएगा उसका मुंह ना दबे, केवल चिन पकड़नी है, गला नहीं पकड़ना है। देन जो ये पोर्शन है, ये वाला आपकी हथेली का, वो ऐसे करना है यहाँ तक, यहाँ पे, और देन चिन ऐसे। फिर उसके बाद आपके बच्चा लैप पे बैठा रहेगा। फिर उसके बाद डैब डैब, रब रब, देन डैब डैब,
फिर रब रब, ऐसे आपको करवाते जाना है। इसके ऐसे हाथ पकड़ने का रीज़न ये है कि आपके बच्चे की नेक बैलेंस नहीं रहती है, तो उसकी नेक ऐसे ऐसे नहीं होगी, इसलिए आपको बहुत प्रॉपर सपोर्ट के थ्रू आपके बच्चे को आपको बैलेंस करना है उसका फेस। फिर अगर ऐसे भी डकार ना ले तो एक लास्ट फाइनल तरीका है बच्चे को, जैसे अगर आपका ये मान लीजिए आपका लेग है, ऐसे दोनों पैरों के पे ऐसे लेटाना है, उसका फेस बाहर होना चाहिए और इससे आपके बच्चे के पेट पे प्रेशर बनेगा और जितनी भी एयर है वो उसके मुंह के थ्रू बाहर निकल आएगी। ऐसे करना है। फिर वही सेम प्रोसेस, रब डैब डैब रब रब, ऐसे आपको करना है। इन तीनों टेक्निक से बच्चा डेफिनेटली डकार लेता है, पर अगर आपका बच्चा सो जाए, डकार नहीं ले पाया और वो सो गया, तो फिर कई लोग ये सोचते हैं अब ये सो गया, आप उसको डकार क्या दिलवाएं। ये भूल गलती से भी मत कीजिएगा। बच्चे को सोते टाइम भी डकार दिलवाइए, वो भली नींद में है पर वो डकार फिर भी ले लेगा। तो उसके लिए आपको फर्स्ट जो टेक्निक मैंने आपको बताई है वो आप कर सकते हैं। उस बच्चा सोते सोते भी डकार ले लेता है। अगर फिर भी ना ले तो आपको बच्चे को लेफ्ट साइड करवट दिलाकर सुलाना है। पर याद रखिएगा, भूल से भी बच्चे को उस पोजीशन में सोते हुए ना छोड़ दें। आपको केवल 10 to 15 मिनट्स उसको इस करवट सुलाना है, देन उसके बाद वापस उसको सीधा सुला देना उसके पीठ के बल में। कभी भी बच्चों को उनके पेट के बल या फिर उनको करवट दिलाकर नहीं सुलाना चाहिए 3 से 4 महीने तक के बच्चे को, क्योंकि इस वजह से उनको सफोकेशन हो सकता है। अगर आपका बच्चा जाग रहा है लेकिन फिर भी उसने डकार नहीं ली है और उसको बहुत क्रैंकी हो रहा है, बहुत रो रहा है, बहुत चिड़चिड़ा हो रहा है, लगातार रोए जा रहा है, तो फिर हो सकता है उसको गैस बन रही है, उसकी डकार सही से नहीं निकली है। उस टाइम पे आपको बच्चे की पेट की हल्की सी मसाज करनी सर्कुलर मोशन में, और बच्चे के पैरों से साइकिल चलवानी, साइकिल की एक्सरसाइज करवानी। इसकी वजह से बच्चों का गैस पास हो जाती है। बट अगर आपके बच्चे ने डकार नहीं लिए, बहुत नॉर्मल है, बहुत अच्छे से खेल कूद रहा है, सब कुछ कर रहा है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, तो आप भी टेंशन मत लीजिए, क्योंकि हो सकता है बच्चे ने फीड करते टाइम में डकार ले ली हो, या फिर इतनी एयर उसके अंदर ना गई हो, या फिर उसने कुछ वॉमिटिंग वगैरह की हो या स्पिट अप किया हो, उसी में उसकी एयर पेट की निकल गई हो। तो आप फिर टेंशन लेने की आपको कोई ज़रूरी नहीं है, आप बच्चे को ऐसे ही छोड़ दीजिए। अब ये क्वेश्चन भी आता है कि हमें बच्चों को डकार किस एज तक दिलवानी है। तो आपको बच्चे को डकार दिलवानी है तब जब तक बच्चा खुद ब खुद वो पलटना ना सीख जाए, जब तक वो थोड़ा सा खिसकना ना शुरू कर दे, थोड़ा घुटने घुटने चलना शुरू ना कर दे। क्योंकि जब एक बार वो घुटने घुटने चलना शुरू कर देगा, खिसकना शुरू कर देगा, उसकी फिजिकल एक्सरसाइज होने लग जाएगी, तो उसके जो पेट में गैस बन रही है वो अपने आप ही पास आउट हो जाएगी। तो आपको फिर उसको डकार दिलवाने या फिर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। डकार तब तक ही दिलवाएं जब आपका बच्चा बिल्कुल स्टिल लेटता हो, बेड पे हिलडुल नहीं पाता हो, ना चल फिर पाता हो। तब तो जनरली फिर ये एज होती है बच्चों की 4 to 5 मंथ की। बच्चे पे डिपेंड करता है, कुछ बच्चे सरकना पहले शुरू कर देते हैं, कुछ बच्चे लेट करते हैं। सो गाइस, यही था आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए मेरे वीडियो को और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा एंड बेल आइकन भी दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, इससे आपको मेरे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। सो आई विल सी यू अगेन इन माई नेक्स्ट वीडियो। टिल देन बाय।